बिना लाभ के कोई काम करते हो क्या? कहा यहाँ कि बिना लाभ के हम कोई काम नहीं करते हैं, जब हमें लाभ दिखता है। कहा महाराज क्या लाभ मिलेगा इससे? तो बताया कि शिव महापुराण सुनने से हमें लाभ क्या मिलेगा, और वो लाभ किस किस उससे, कोई सामान्य बात नहीं बताया। लाभ हमें क्या मिलेगा? राजसो यज्ञेन पुण्यमाने समेन च तत्पुण्यं लभति शंभो कथा श्रवण मात्रम। कहा महाराज ऐसे वैसे फल नहीं बताया। कहा जो हमें सतयुग द्वापर त्रेता में राजसु यज्ञ का, और जो हम लोग बड़ी बड़ी यज्ञ करते थे, कौन? सतयुग द्वापर त्रेता में, उन यज्ञों का फल इस कलिकाल में, उसका लाभ हमें इस कलयुग में एक बार शिव महापुराण श्रवण कर लेने में, उस राजसु यज्ञ का फल हमें इस कलिकाल में प्राप्त होता है। ततः पुण्यम लभते शंभो कथा श्रवण मात्रतः। इस कथा का श्रवण मात्र का लाभ हमें इस कलिकाल में। कहा महाराज और भी कोई प्रमाण है क्या? तो फिर प्रमाण दिया। कहा महाराज एक दो नहीं है, बहुत सारे। कहा महाराज क्या? जहाँ पे शिव महापुराण की कथा होती है वो जगह, इस जगह की भी श्रेष्ठता। कहा महाराज ये जगह तो और बहुत सारी थी, जगह की भी श्रेष्ठता बताया कि उस जगह का भी बहुत बड़ा सौभाग्य होता है, उस जगह में भी बड़ी ठाकुर जी की कृपा होती है, तभी ऐसे मांगलिक पवित्र कार्य होते हैं, नहीं तो नहीं हो पाते। आप लाख चाहे, जिस घर का भाग्य श्रेष्ठ होगा उस घर में हमें संतान उत्पत्ति होगी, और जिस घर के भाग्य श्रेष्ठ नहीं, जमीन ठीक नहीं होगी, लाख उसमें संतान उत्पत्ति आप लोग जानते भी होंगे। यहाँ कितनी कितनी पीढ़ियां चली जाती हैं, गोद लेते लेते बीत जाती हैं। कहा महाराज उस भूमि का, उस भवन का भी सौभाग्य प्राप्त होता है तभी ये कथा सुनने का। कहा महाराज क्या है? सदा श्रोतम यद्यो भवेत मुनिसत्तम नित्यात्मन प्रतिदिनम शृण्वस्यामि मुहूर्तकम। और ये शिव महापुराण, इसके लिए कहा महाराज बढ़िया सुंदर दिन हो, दिव्य मुहूर्त हो और दिव्य समय इस महापुराण के लिए। और फिर कहा महाराज इस महापुराण के लिए एक दो दिन सुनने का भी नहीं, कहा हमेशा इसको जो सुनता है, कहा क्षणार्धम क्षेमार्धम। कहा महाराज एक क्षण मिल जाए, आधा मिल जाए, और उसका भी अगर आप श्रवण कर रहे हैं, वो पुराण शास्त्रम श्रवण शंभुरामस्य कीर्तनम तथा। भगवान शंकर के इस दिव्य महापुराण को श्रवण करके अपने इस कल्प वृक्ष जीवन को, ये जीवन हमारा कल्प वृक्ष के समान है, शिव महापुराण सुने और सुन करके सभी संसाधनों को प्राप्त कर सकते हैं। इस महापुराण को सुन करके जीवन भाई जब महापुराण सुनेंगे कल्प वृक्ष की प्राप्ति होगी, सब कुछ इससे प्राप्त होता है। सदा सेव्या सदा सेव्या सदा सेव्या विशेषतः। एक दो दिन सुनने की बात नहीं कहा, यह महापुराण हमेशा सदा श्रवण करने की। अश्वमेध सहस्त्राणि वाजपेय शतानि च। अश्वमेध यज्ञ, वाजपेय यज्ञ का जो फल आपको सतयुग द्वापर त्रेता में आप सैकड़ों यज्ञ करते हो, उस इस कलिकाल में आप एक बार शिव महापुराण का आश्रय। कलम शिव पुराणस्य निहितम खलु षोडशम। इस कलिकाल में आप एक बार शिव महापुराण का श्रवण करो। उस हजारों अश्वमेध यज्ञ और सैकड़ों वाजपेयी यज्ञ का फल जो सतयुग द्वापर में नहीं प्राप्त होता था, इस कलिकाल में
एक बार शिव महापुराण की कथा कहानी सुनने और सुनाने में वो फल इस कलिकाल में हमें प्राप्त होता है। और कहा महाराज जहाँ पे शिव महापुराण की कथा होती है वो सारी जगह कैसे और सारे तीर्थ गंगा पुण्यश्चैव सप्तपुर्यो गया तथा सातों पुरियों गंगा आदि नदी जो पवित्र सातों पुरियों में जैसे मथुरा, अवंतिका, काशी, उज्जैन, ये सब जो हमारी सातों पुरियां हैं, ये सातों पुरी कहाँ पे आती हैं? जहाँ पे श्रीमद्भागवत कथा श्री महापुराण की कथा होती है। हाँ महाराज ठीक है, ये सारी नदियां आ गई, सातों पुरियां आ गई और भी क्या कहा महाराज ये सब महापुराण एक दो श्लोक अगर नित्य क्या किया जाए, नित्यम शिव पुराणस्य श्लोकम श्लोकार्धमेव च, इस शिव महापुराण का एक श्लोक अगर श्रवण कर लिया जाए, कहा महाराज पूरा नहीं, शिवम शिवपुराणस्य श्लोकार्धमेव च, एक श्लोक अगर बोल दिया जाए, कहा उसकी बात छोड़ो, एक श्लोक का आधा भी अगर किसी के कान में पड़ गया तो उस जीवात्मा का यह शिव महापुराण मंगल कर देता है, कल्याण कर देता है। ये तच्च पुराणस्य सम्मितम यदि कच्चितम, कहा महाराज ये शिव महापुराण उसके जीवन में हमेशा मंगलकारी है। अच्छा फिर कहा महाराज ये नित्य जो है एक दो दिन का नहीं है, इसको नित्यम शिव पुराणस्य श्लोकार्धमेव च, नित्य एक दो आधा श्लोक, और अगर एक दो श्लोक नहीं बोल पाते तो क्या करें? कहा महाराज अगर श्लोक नहीं बोलना था तो फिर क्या करें? कहा कि इस श्लोक को न बोल करके आप क्या करो, भगवान भोलेनाथ के नाम का स्मरण करो, उनके नाम का गायन करो। अगर आपको संस्कृत में आता है, कहा महाराज अगर संस्कृत में बोलना आया तो आप उसको बोलो, और अगर नहीं आता नित्यम शिव पुराणस्य, एक दो दिन की बात नहीं कहा, नित्यम शिव पुराणस्य श्लोकम श्लोकार्धमेव च, एक श्लोक उसका आधा श्लोक कान में हमारे जाना चाहिए। और अगर नहीं गया तो कहा महाराज नहीं गया तो भगवान भोलेनाथ के नामों का हम स्मरण करें, श्रवण करें, इसकी भी महत्वता है। कहा महाराज और भी कोई? कहा हाँ, जो इस पुराण को श्रवण करता है या पाठ करता है उसके जीवन में उपलब्धि क्या मिलती है? अंतकाले ही आसैव सुन सत्या भक्ति सुधा, जो इस महापुराण का श्रवण करता है उसकी अंतकाल मृत्यु नहीं होती है। यानी अंतकाल की बात तो समझते हैं ना, जो जिसकी आधी आयु कहते हैं, यानी जिसको अकाल मृत्यु कहते हैं, जो शिव महापुराण श्रवण करता है उसके जीवन में ऐसी कभी बाधाएं नहीं होती। प्रसन्नो महासनस्तस्य यतिज्ञ स्वयं पदम, स्वयं भगवान भोलेनाथ प्रसन्न होकर के उसके जीवन में कृपा और करुणा करते हैं। कहा महाराज ठीक है, ये भी बात आपने बताया, हमेशा भगवान भोलेनाथ प्रसन्न होकर के उसके जीवन में, और ये पुराण फिर और भी कुछ जीवन में प्राप्त कराता है। कहा अवश्य क्या? स्तोतव्यम सर्वदा कृत्यम पठित्वा विशेषतः, ये शिव महापुराण धर्म अर्थ काम मोक्ष चारों पुरुषार्थ को देने वाला है, एक दो पुरुषार्थ नहीं देता है। ये शिव महापुराण की जो कथा श्रवण करता है तो ये शिव महापुराण श्रोतव्य सर्वदा प्रत्यक्ष, ये हमेशा क्या क्या? कहा महाराज यह शिव महापुराण अर्थ धर्म काम और मोक्ष सब कुछ ये शिव महापुराण प्रदान करता है जो श्रवण करता है। इसकी तो हर व्यक्ति की आवश्यकता है, हमें धन की जरूरत है, हमें मोक्ष की जरूरत है, हमें किसकी वस्तु की जरूरत है। कहा महाराज और भी कुछ हमें मिलता है? कहा अवश्य, अर्थ धर्म काम जिसके जीवन में मिल गया, मोक्ष जब आपके पास धर्म है
अर्थ है। तो आप क्या करोगे? हाँ, अगर आपका मन भगवान की भजन में लगा है तो आपका धन वह कुमार्ग में नहीं जाएगा, वह आपका धन सत्मार्ग में जाएगा। और अगर आपका धनार्धन, अगर आपको धन मिला, कहते हैं शास्त्र का नियम है कि धन पाने के बाद उसे धर्म की ओर लगाना चाहिए। कहा महाराज अगर धन मिला और धर्म में नहीं लगाया तो क्या किया जाएगा? जो व्यक्ति, जो परिवार के लोग धन पाने के बाद धर्म में नहीं लगाते, उनके बच्चे फिर क्या करते? धन की तीन गति बताया, भोग, दान, विनाश। अगर आपको धन दिया तो आप क्या करो? बच्चों को सुंदर शिक्षा दो, अच्छा पढ़ाओ लिखाओ। और बच्चों को शिक्षा देने के बाद जो बच्चे महाराज तो क्या करो? बैंक बैलेंस नहीं, कहा कि बच्चों को शिक्षा देने के बाद क्या करना चाहिए? सुंदर गरीबों को भोजन करा दो। गरीबों को भोजन कराने के बाद कहा महाराज गरीबों को अगर भोजन नहीं कराना है, किसी गरीब कन्या का विवाह कर दो। कहा महाराज अगर आप विवाह ही न करें तो कहा आप जा करके किसी अस्पताल में किसी के जान को बचा दो, उसमें कुछ पैसे लगा दो। यानी अपने धन को पाने के बाद, ये शिव महापुराण की कथा है। कहा महाराज अगर ये सब कुछ होने के बाद अगर हम इस कार्य में अपने धन को नहीं लगाते तो क्या होता है? उसका विनाश होता है। कहा महाराज विनाश कैसे हो? पहले तो क्या बताया? भोग, फिर दान। जब आपने भोग होगा, दान किया, तब तो फिर उसका विनाश नहीं होने वाला। लेकिन जब आपने भोग भी नहीं भोगा, दान भी नहीं किया, तो वो विनाश के कगार पर जाता है। हमारा विनाश के कगार पर कैसे जाएगा? पहले तो एकदम सहज मार्ग में सुनो। पहले तो कोई डॉक्टर लेके चला जाएगा। हमारा डॉक्टर कैसे ले जाएगा? आपको सबको पता है कि वो सीना फाड़ करके 1 मिनट में 5 लाख रुपए लेके, और कहा डॉक्टर से बच गया तो कहा वो पुलिस वाले पीली कोट वाले ले जाएंगे। पहले तो सफेद कोट, और जब सफेद कोट से बचेगा तो पीली कोट वाले मतलब पुलिस वाले, और जब पीली कोट से बचा तो काली कोट वकील साहब की तरफ जाएगा। और कहा महाराज जब इन तीनों से भी बच गया तो क्या करेंगे? हम अगर इसकी भी व्यवस्था बना के, कहा कि जो रात में आते हैं वो ऐसा लेके जाते घर में झाड़ू भी नहीं बचता। बहुत सारे प्रमाण हैं, बहुत सारे लोगों को मैं जानता हूँ, बहुत लोगों को जानता हूँ। इसलिए मैं एक बार आपको सच्ची घटना बता रहा हूँ। हमारे प्रयागराज में सहसों में भोला केसर वानी जर्दा वाला, उसके यहाँ हम 5 कथा गाया हूँ, 1-2 नहीं। भोला जर्दा बहुत मशहूर कारोबारी था, उसकी तंबाकू बड़ी तेज चलती थी। इस समय तो सब मामला गड़बड़ हो गया। तो उसके यहाँ भोले जर्दा वाले की बात करता हूँ, सब कुछ था, सारा एकदम बड़ा। एक बार शिव महापुराण, पहले भागवत सुनाया, शिव महापुराण सुनाया, वाल्मीकि सुनाया और देवी पुराण सुनाया, चौथी बार। फिर एक बार जो है उसने कहा गुरुदेव हमारे घर में सहस्त्र चंडी का पाठ हो जाए। मैंने कहा ठीक है चलो। 5वीं बार हुआ, देखता था सभी उसमें, लेकिन उसकी मानसिकता, वो धर्म करता क्यों था? धर्म वो दिखाने के लिए करता था। धर्म भी हम 2 प्रकार से करते हैं। एक धर्म इसलिए करते हैं हम अपने परलोक के लिए करते हैं, और एक धर्म हम इसलिए करते हैं समाज को दिखाने के लिए, कि समाज हमें जाने कि हम बहुत आयोजन करते, बहुत हमारा नाम है। ठीक, तो अब उसके पास पैसे की कमी तो थी नहीं, मैं इसको बार बार समझाता था। और जैसे वो कार्यक्रम संपन्न हुआ और महीने 2 महीने बीता होगा, फिर रात में ये जो छापे मारते हैं, छापे वाले आए, जो जिस कमरे में थे उसी कमरे में, जो जिस वस्त्र में थे, कमरे से बाहर छापा मारने वाले तो ऐसे आते हैं ना, वो जो छापा मारते हैं आगे, और उस मकान में कई करोड़ रुपए, लाखों नहीं कई करोड़ का, ये लगभग 8-10 साल पहले की घटना आपको बता रहा हूँ। भोलानाथ केसरवानी सहसों जर्दा वाले की बात बता रहा हूँ। उसका बेटा भतीजा कैलाश केसरवानी था, जिस समय की बात है, भोलानाथ जी तो थे नहीं, उनके भतीजे की बात बता रहा हूँ, एकदम सच्ची घटना। उसने कहा गुरुदेव जब हमको बात पता चला, जानकारी हो गई कि आज सरसों में छापा पड़ा है,
देखा तो सब जो जहाँ था, एक जगह नहीं, एक साथ में कम से कम 10 जगह, जहाँ जहाँ कारोबार था सारे जगह। तो कहने का मतलब कि धन अगर मिले तो उसको धर्म में लगाओ, बच्चों को सुंदर शिक्षा दो, खूब पढ़ाओ लिखाओ, अच्छा सत्मार्ग लगाओ, सत्मार्ग में। फिर इसके बाद जब बचे तो उसको धर्म में लगाओ। अब ये नहीं, धर्म का ये नहीं है महाराज हम ये करते हो, नहीं, धर्म आप करो उसको सहज रूप में, विनम्रता में। अभी आप आगे सुनोगे चौथे 5वें दिन में कि धन का हम लोग 2 प्रकार से, एक दिखाने वाला धर्म होता है और एक दाहिने से दान करते हैं, बाएं हाथ को पता नहीं चलता है। दाहिने हाथ से दान करें और बाएं को पता नहीं चले, वो हमारा धर्मार्थ काम है। 2 प्रकार का दान बताया है। एक प्रकार ऐसा हम करते हैं कि हमारा टेलीविजन में फ्रंट पट्टी पे नाम आ जाए कि हमने इतना दान किया, इतने लाख रुपए हमने कब्रें बनवाया, मंदिर बनवाया। और एक दान हम ऐसे करते हैं कि दाहिने हाथ से किया, बाएं को पता भी नहीं चला। कहा महाराज फिर क्या होगा, फिर बताया। कहा महाराज ये शिव महापुराण की कथा, ऐसे शास्त्रों का, ऐसे धन का भी इसको जो नित्य इस कार्य में लगाता है उनकी सभी प्रकार की उपलब्धियों को प्राप्त करता है, चारों पुरुषार्थों को। चतुर्वाद प्रदम सेवा पुराण ममलम परम श्रोतव्य सर्वदा प्रीत्या पठित्वाय विशेषतः। इस महापुराण सभी प्रकार के वस्तुओं को प्रदान करता है और जो नित्य भगवान शिव महापुराण शंकर बाबा के त्रिचरणों में वंदे शिव पुराण में सर्वदा हम प्रसन्न शिवम प्रसन्नतायाद तस्य एव दयोरित। और भगवान भोलेनाथ का यह शिव महापुराण जो स्मरण अर्जुन का नाम स्मरण करता है, ये इसके जीवन में भगवान भोलेनाथ प्रसन्न होकर के उसे हमेशा अपने चरण कमलों की भक्ति देते हैं, उसको अपने चरण कमल में समीप रखते हैं और उसको अपने जीवन की कृपा प्रदान करते हैं, उसके जीवन में मंगल होता है। कहा महाराज ठीक है, और क्या फिर बताया शिव महापुराण के अन्य प्रसंगों को। कहा महाराज सूत सूत महाभागम धन्य परमार्वेदम अधोय कथा दिव्यम श्रवणादे कृपा हरि। भगवान भोलेनाथ की अहर्निश कृपा हमेशा इस श्रवण मात्र से शिव महापुराण से हमेशा कृपा बरसती है। केवान वा पाप कृतस्तु सर्वदा दुराचार खला। कहा महाराज ये मानव का तत्व पाने के बाद जो हमेशा क्या करते हैं, दुराचार कर्म करते हैं। ईमान व पाप कृतस दुराचार तथा खला, जो खल दुराचारी और पाप कर्म में लिप्त रहते हैं, ऐसे मानव का तत्व पाने के बाद जो पाप कर्म में लिप्त रहते हैं वो एक बार ये शिव महापुराण के सत्संग में पहुंचते हैं। हमारा जो मानव का तन पाए और क्या करते, हमेशा दुराचार पाप कर्म करते हैं, फल की तरह यानी दुष्टों की तरह अपने जीवन को जीते हैं, ऐसे लोग अगर एक बार भगवान भोलेनाथ के इस शास्त्र का श्रवण करते हैं उनके जीवन में मंगल। और कहा महाराज और कोई ज्ञान यज्ञम परम ध्येय मुक्ति मुक्ति पर प्रदा। कहा महाराज ये ज्ञान यज्ञ, ये यज्ञ सर्वश्रेष्ठ बताया। और शोधनम सर्व पापानां शिव संतोष कारकम, ये हमेशा यह कथा संसारिक बंधनों से, भगवान भोलेनाथ की यह कथा समस्त प्रकार के सांसारिक भोग भोगने के बाद सबसे छुटकारा दिलाती है, मंगल
कारणी है, मंगल प्रदान करने वाली है। ये जो शिव महापुराण की कथा है, कहा महाराज और किसका? दंभिका हिंसकाये च तेभि शुद्ध्या नये वच। जो दंभी है, जो हिंसक है और जो अपने माता पिता और अपने परिवार सबसे द्वेष रखता है, जो दंभी होगा वो अपने माता से, पिता से, परिवार से, समाज से, जो अभिमानी जिसको कहते हैं, घमंडी जिसको कहते हैं, वो किसी को प्रणाम नहीं करना चाहता है, वो किसी से मिलना नहीं चाहता है, वो किसी की तरफ देखना नहीं चाहता है, कौन? वो दंभी होता है। कहा कि दंभिका हिंसकाये च, जो दंभी है, जो हिंसक है, यानी दूसरे की हत्या करता है, यानी अपने पेट भरने के लिए वो छोटे छोटे जीवों की हत्या करता है, वो जो हिंसक है, ऐसे लोग भी अगर एक बार भगवान शिव महापुराण भोलेनाथ की कथा में अपने जीवन को समर्पित करते हैं, हमेशा ये कथा उनके जीवन में मंगल प्रदान करती। कहा महाराज और भी कोई श्रेष्ठता है? कहा हाँ, ब्रह्मपुष्टा सता व्यभिचारेण ये सत। जो ब्रह्मचारा जिसको कहते हैं और जो व्यभिचारी है, यानी जो व्यभिचार का कार्य करे, पर स्त्री गमनकारी हो और व्यभिचार का कार्य करे, और जो ब्रह्मत्यारा हो, ऐसे अगर ब्रह्महत्यारा और व्यभिचारी ऐसे लोग अगर भगवान भोलेनाथ का और हमेशा नित्य व्यभिचार में और ब्रह्महत्या में लिप्त रहे और लगे रहे, ऐसे लोगों को भी समस्त पापों का भी क्षय करने वाले, उसको छुटकारा देने वाला एकमात्र है तो क्या है? शिव महापुराण की कथा है। कहा महाराज इस यज्ञ को श्रवण करने से ये नहीं कि इसमें कहीं कुछ देर लगती हो, ऐसे लोग अगर एक बार भी ज्ञान यज्ञेन तेन समोनीतम कलापमि, यह तत्काल में ऐसा जो यज्ञ है, ये ज्ञान यज्ञ है, इसका लाभ तत्काल प्राप्त होता है। पुराणमस्य पुराणोऽयम्, और कहा महाराज ये पुराण एक पुण्यों के बाद में कई कई जन्मों के जब पुण्य हमारे एकत्रित होते हैं, तभी यस्या श्रवण मात्रेण पाप निर्वल मात्र, ये श्रवण मात्र से ही हमारे जीवन में हमारा सारा प्रकार का जीवन निर्मल हो जाता है, पवित्र हो जाता है, और हमारे घर में किसी भी प्रकार की कोई आदि व्याधि नहीं होती। कहा महाराज ये तो बड़ी श्रेष्ठता है। भागवत और शिव महापुराण और श्रीमद् वाल्मीकि और ये तीनों ये शास्त्र हमारे जीवन में कहा यस्या श्रवण मात्रेण पाप हानि, मतलब श्रवण मात्र से ही हमारे जीवन का जो पाप है वो एक पल में ही, पाप का जो पहाड़ है, पाप का पहाड़ भी भगवान भोलेनाथ की इस कथा से हमारे जीवन का, कहा महाराज और भी फिर बताया एक बहुत श्रेष्ठ उदाहरण। कहा एक श्रेष्ठ ब्राह्मण की बात। आसीत् किरात नगरे ब्राह्मणो ज्ञान दुर्लभ दरिद्रोरा विक्रेत वेद गर्भा सदात्मुख। कहा महाराज एक सुंदर किरात नगर में बड़े सुंदर ब्राह्मण रहते थे, और वो ब्राह्मण हमेशा भगवान का पूजन पाठ और सत्कर्म में लगे रहते थे। लेकिन वो ब्राह्मण की दृष्टि किसी कुमार की वेश्या पे लगी, और जब लगी और अपने धर्म को क्या करने लगे, धर्म से विमुख हो गए, जो हमेशा बड़ी श्रेष्ठ, बड़ी पवित्रता और बड़ी श्रेष्ठता के साथ में रहते थे। उन ब्राह्मण का मनुष्य वेश्यावृत्ति की तरफ लग गया, और जब लगा तो ब्राह्मण दरिद्रो रस विक्रेत वेद शास्त्र परामुख, वो ब्राह्मण धीरे धीरे दरिद्रता के अपने धर्म को, जो अपने धर्म से जो विमुख होता है, बड़े श्रेष्ठ थे, बड़े विद्वान थे, और धर्म से सभी से इस प्रसंग को क्यों कहा जा रहा है, इस प्रसंग को इसलिए बताया सुंदर। ये ब्राह्मण कैसे थे? ज्ञान दुर्लभ, ज्ञान भी को
था और यह बड़े श्रेष्ठ पूजन पाठ सत्कर्म करने वाले, लेकिन ये उस वेश्या की तरफ संलग्न हो गए और जैसे उस वेश्यागामी बने ये समस्त प्रकार के धर्म से अलग हो गए, दरिद्र हो गए। और जो वेश्यावृत्ति में संलग्न हो जाता है या किसी के कुमार्ग किसी भी गलत मार्ग पर अपने आप को ले जाता है, या हम मदिरालय की ओर चले जाएं, वेश्यालय की ओर चले जाएं, वो राजा ही क्यों न हो, इंद्र ही क्यों न हो, कहा देवराज इति ख्याति विश्वत्य विश्वांचक। देवराज यानी इंद्र भी अगर वेश्यालय मदिरालय के मार्ग की ओर चलने लगे तो उनका भी जीवन क्या हो जाए, वो भी देवराज इंद्र नहीं रहेंगे, वो भी दरिद्रता के उस मार्ग पर चल पड़ेंगे। ऐसा जीवन बताया कि महाराज इस वेश्यावृत्ति में चाहे वह जो हो, ब्राह्मण हो, क्षत्रिय हो, वैश्य हो, शूद्र हो, कोई भी हो, ये सभी के जीवन की बात बताया कि महाराज अगर ऐसा कोई भी व्यक्ति इस मार्ग की ओर चलता है उसका जीवन नरकगामी होता है और वह हमेशा इस और ऐसा व्यक्ति भी फिर इसी प्रसंग को बताया एकदाकारस्तु स्नानम तो यतास्व। ये ब्राह्मण दरिद्र होने के बाद एक बार भगवान भोलेनाथ के शिव महापुराण के इस मार्ग पर चला और शिव महापुराण को श्रवण करने की इसकी लालसा जगी, कई कथाओं में पहुंच गया और उस शिव महापुराण को यह भूल से रास्ते में मार्ग में जाते हुए श्रवण कर लिया। यासने सेनम पाने भोजने क्रीडना तथा कामराज इस मार्ग में रहने वाला व्यक्ति वेश्यागामी यानी जो वेश्या के मार्ग में रहने वाला ये एक बार भूल से शिव महापुराण का श्रवण किया, इसके जीवन में जो वेश्या गामी बन चुका था, दरिद्र बन चुका था, उस शिव महापुराण के श्रवण से उसका जीवन मंगलकारी हो गया। लोगों ने कहा अरे इतना श्रेष्ठ ये शिव महापुराण, कहा महाराज आप इस शिव महापुराण को कैसे भी श्रवण करो। कैसे कहा महाराज आसने सैने पाने भोजने क्रीडने तथा आप चाहे आसन में बैठ करके, सो करके, खा करके, पी करके, खेल करके, इसी उससे वो जो वेश्यागामी ब्राह्मण था उसको पता नहीं था शिव महापुराण, वो तो घूमते हुए चला गया और घूमते हुए जा करके शिव महापुराण की कथा में बैठ गया और बैठने के बाद उसके जीवन में मंगल ही मंगल हुआ। कहा ये शिव महापुराण हमेशा चाहे आप जिस प्रकार से क्या कहा आसने सैने पाने भोजने क्रीडने तथा चाहे आप आसन में बैठ करके, चाहे आप सो करके, चाहे आप चाय पी करके, पानी पी करके, कहा महाराज चाय पीता रहो, भोजन करता रहो, कहा उस समय भी भोजन करते रहो, चाय पीते रहो, कथा सुनते रहो, कहा महाराज क्रीडन की आपने खेलने की भी, कहा खेलते रहो, लेकिन आपका अगर भूल से भी एक बार ध्यान उस शिव महापुराण की तरफ चला जाएगा तो जीवन में मंगल ही मंगल, कृपा ही कृपा होगी। इस प्रकार से ये शिव महापुराण और इसके बाद उस वेश्या के भी जीवन में ब्राह्मण के ही द्वारा कृपा प्रदान हुई। इस ब्राह्मण ने भी जो महापापी और मां उसमें यह एक बार भूल से वेश्या ने भी भगवान की इस भोलेनाथ की कथा में, और ये कैसी है उस शिव महापुराण की कथा वेश्या भी पहुंच करके जब श्रवण की उसका भी जीवन अलौकिक, तो वो बोल पड़ी अरे ये शिव महापुराण की कथा ऐसी नहीं है, कैसी है धन्या शिव पुराणस्य कथा परम पावनी। क्या कही ये शिव महापुराण की कथा ऐसी नहीं है, धन्या शिव पुराणस्य कथा परम पावनी। ये शिव महापुराण की कथा बहुत
पवित्र पावनी है। यस्या श्रवण मात्रेण पापियानी मुक्ति भाग। ये जो शिव महापुराण की कथा है ना, ये हम जैसे भी दुराचारी पापी यानी अनेक अनेक प्रकार से क्या देती है, बता रही है कि सदा शिव महास्थानम परम धाम परम पदम। उस वेश्या की बात, अरे इस महापुराण की कथा सुनने से हमें भगवान भोलेनाथ ने परम सदा शिव महास्थान, भगवान भोलेनाथ ने मुझे पवित्र श्रेष्ठ स्थान दिया, परम धाम परम पद, अपना पवित्र परम धाम दिया और पवित्र अपना स्थान दिया। ये और कहा कि ऐसा नहीं है कि ये लिख दिया हो कि ब्राह्मण सुने क्षत्रिय सुने, ऐसा नहीं। क्या कहा कि इस पुराण को ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्रहेनोपि प्राणिनः, इसको चाहे ब्राह्मण सुने क्षत्रिय सुने वैश्य सुने शूद्र सुने, और चाहे वह हंसिता धन लोभेन बहवोएन पापिना। ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य के बाद अगर कोई हिंसक सुने, कोई धन लोभी सुने या कोई पापी सुने, यानी ऐसा नहीं लिखा कि नहीं ब्राह्मण सुन लिया क्षत्रिय सुन लिया वैश्य सुन लिया शूद्र सुन लिया उसी को मुक्ति, कहा नहीं। इस शिव महापुराण को सुनने वाला ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र के अलावा हंसित, जो हिंसा करने वाला, धन लोभेन, धन का जो लोभी है, जो दूसरे के धन को चुराने का, लोभ से उसको खींचने का, और बहवोएन पापिन, और जो पाप से पाप मार्ग पर जाने वाला, ऐसा भी कहा महाराज इतनी बड़ी कृपा, कहा अवश्य। फिर बताया, कहा महाराज सूत सूत महाभाग सर्वज्ञ से महात्मने। कहा महाराज ये जो महापुराण की कथा, चाहे वह किसी भी प्रकार की, धन्य धन्य कथा शोभम धन्य धन्य एवं च, धन्य ही ये भागवत शिव महापुराण की कथा, ये एक बार जिसने भी ऐसे ऐसे लोग जो भी सुन लेते हैं, कहा उनके जीवन में आनंद और श्रेष्ठता प्रदान करती। कौन? ये शिव महापुराण की कथा। ऐसे कोई यह शिव महापुराण का, कहा महाराज इसके सुनने के बाद हमारे जीवन में, कहा और क्या, स दुरात्मा महापापी दुरात्मे कुकर्मचः वेश्यावृत्तिस्य कुमालिपः, यानी ऐसे कर्मों से हमेशा सदा संलग्न, और जो जिस प्रकार से दूसरे की नारी पर या किसी पर सनारी ताड़िता व्राता चंचुल स्वेन का कहा, ऐसे लोग जो दूसरे की नारी का हरण करते हैं या उस पर दृष्टि डालते हैं, अनेक अनेक प्रकार के इस जो शिव महापुराण का श्रवण करता है, यह हमेशा, कहा महाराज ठीक है। अब इस कथा सुनने का भी विधान बताया। कहा महाराज इसके सुनने का भी कोई विधान होगा ना, हर चीज के सुनने का भी विधान है। कहा महाराज उसका क्या विधान है? कहा महाराज इस शिव महापुराण को सुनने के लिए 5 ब्राह्मणों का वर्ण है, और वर्ण करने के बाद सत्कथा श्रवण मात्रेण जातमातश्च वर्णम पंच विप्राणाम, 5 ब्राह्मणों का वर्ण करें, और वर्ण करने के बाद शिव महापुराण की कथा, कथा शिव पुराणस्य सहस्रुल महातपः, इन ब्राह्मणों को बुला करके और सुंदर वर्ण करें, और वर्ण करने के बाद, यानी वर्ण का मतलब उसका भोजन करें, अर्चन करें, वंदन करें, तब। और नहीं तो ऐसा नहीं, हम पंडित जी को बुला लिए और पंडित जी को बुला करके हम तभी उनका न टीका करें, न पूजन करें, न वर्ण करें, उससे मतलब नहीं। आपको टीका लगाना पड़ेगा, पूजन करना पड़ेगा और वर्ण करना पड़ेगा। ऐसे लोग भी अगर श्रीमद् शिव महापुराण का श्रवण करते हैं, तभी जीवन में नीतिम शिवपुरी सत्य सर्वमाल चय। अगर
शिव महापुराण 5 ब्राह्मणों को बुला करके सुंदर वर्ण करें और उसमें भी कहा महाराज श्रेष्ठ लोगों को बुला करके और तब भगवान के यह शिव महापुराण की कथा का गायन करें, श्रवण करें। भगवान शिव महापुराण की कथा कैसी है फिर बताया। कर्पूर गौरम गिरीशम सर्वलंकार